फ्रेंड्स, वेलकम बैक। स्वागत है आपका फिर से मेरे एक न्यू कैंपिंग वीडियो पे। अभी मैं अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच गया हूं और आज की अपनी डेस्टिनेशन होने वाली है अल्मोड़ा। ठीक है, तो मेरे घर से 65 किलोमीटर है। तो अभी अपनी लोकेशन पे पहुंच गया हूँ। घर से मैं सोलो आया था और यहाँ से एक भाई मुझे ज्वाइन होने वाला है, वो भी यूट्यूबर है। ठीक है, तो जहाँ पे हम टेंट लगाएंगे ना, यहाँ पे बहुत सारा गंदा हो रखा है, तो मैं इसे क्लीन करता हूँ। लोग ना इंजॉय करने आते हैं और सारा कूड़ा कचरा ऐसे फेंकते हैं। हम इसको एक जगह इकट्ठा करेंगे, ठीक है, तो कल इसको अपने साथ ले जाऊँगा। तो यहाँ पे क्लीन करता हूँ मैं तब तक, और भाई का भी वेट चल रहा है। ओके ब्रो, ये देखो प्रोफेशनल ख्याल है। कहाँ लगाएगा टेंट? यहीं पे लगाएंगे। भाई भी आ चुका है, आज न्यू गेस्ट आ रहे हैं। आपने पहली वाली वीडियो में देखा होगा कि पंकज भाई आए थे। हेलो हेलो दोस्तों। ठीक है, तो टेंट वगैरह लगाते हैं। टेंट भी ज़्यादा हो गया। चलो, ठंडे में बिना टोपी का काम नहीं चल रहा। पहले 2% लगा, नहीं 3% लगा। 3% लगा। वाह मजा आ गया। लकड़ियों की कमी नहीं है मतलब यहाँ। सुनिए, बढ़िया है मतलब दिल खोल के। मतलब रात काटने के लिए तो हमारे पास हो ही गई है लकड़ियाँ। वाह, कैसा लगा भाई? बढ़िया। तो जी आज का अपना लाइटिंग का सेटअप कुछ ऐसा रहने वाला है। चलो, काफ़ी बढ़िया हो गए। आज हम अपने साथ वुड स्टोव ला रखे हैं, छोटा वाला, मिडिल वाला। तो इसको आज हम पहली बार यूज करेंगे। ठीक है, ये हमें अंकित भाई ने बना के दिया, जो मेरे साथ अपना कैंपिंग पार्टनर है ना। ये पूरा फोल्डिंग हो जाता है ऐसे करके, इसको आराम से ऐसे करके फोल्ड हो जाता है। ठीक है, काफ़ी। वैसे ऑनलाइन प्राइस कितना दिखा रहा था बताओ? 2100 दिखा रहा था। और इस समय हमारा इन्वेस्ट कितना और करता हूँ, ये 350 के अराउंड खर्चा आ रहा है। तो होममेड है मतलब है? हाँ, होममेड है कुल मिला के, और बढ़िया है। इसको हम ऐसे करके ये करेंगे और इसमें इसका लॉक लगा देंगे। छोटे छोटे इसमें मैंने डालो वो तुम क्या आधार में इसमें ये डालो, सब्जी बनेगी। ये डालो, बहुत सारी प्लास्टिक की है इसमें। वो रोस्ट वगैरह करने के लिए, बनाने के लिए, फिर चिकन वगैरह, पनीर वगैरह के हाँ। वो करो तो बढ़िया इसके ऊपर आ जाती है। बाकी इसके लिए भी जाली की व्यवस्था करते हैं। सब हो जाएगा, सब हो जाएगा। फिर जल्दी आपको इसमें बढ़िया सा रोस्ट वाला चिकन देखने को मिलेगा, तंदूर वाला ना। हो गया फिलहाल। ये पंकज भाई के लिए भी बनाएंगे हम इसको, जिससे कि ये सोलो कैंपिंग में आराम से मजे ले सके। चाहिए था, मैं सोच रहा था इसको लेने की, मतलब सुनील भाई को इसमें देख के ना मेरा मन कर रहा है कि अब होममेड बनाओ इसको कम पैसों में। तो बढ़िया से गर्मा गर्म चाय के लिए प्रिपेयर कर लेते हैं अपना। बहुत कड़क चाय बनी है, बहुत तगड़ी बनी है भाई। चलो चीयर्स। चलो जी, चीयर्स। चाय बहुत सही बनी होगी भाई। बहुत अच्छे से पकी है, बहुत सही बनी है यार। क्योंकि आज ना बहुत देर हमने इसको घोट के बनाया है चाय, तो टेस्ट बढ़िया रखा। आपका एक फायदा तो ये है ही, बाकी आग में बन रखी ना तो आपका भी टेस्ट आ रहा पूरा। और यहाँ पे ठंडे उतनी महसूस नहीं हो रही है अभी नहीं हो रही क्योंकि हवा शांत है ना, और ऊपर से टार पे तो पाला जो पड़ रहा होगा इसके ऊपर पड़ रहा होगा। बाकी अदरक का भी स्वाद आ रहा पूरा। कैंपिंग एंड टेक अ वार्म विंटर कैंपिंग नहीं। चॉपिंग बोर्ड। तो गैस अभी ना टाइम अभी 8 बज चुका है, तो खाना बनाते हैं, फिर करते हैं, प्रोग्रेसिंग करते हैं। ये अपने फियांस वगैरह
थोड़ी ना हमने आग अभी दूर रख दी क्योंकि ये धुआं वगैरह हो रहा है ना, तो उसको करते हैं। चलो चॉप वगैरह करते हैं। बाकी अंदर तो वैसे लाइट लगाने की ज़रूरत नहीं है, और क्या है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा खड़े खड़े काटो पतले वो काटूं? वो वाला काटेंगे पूरा बारीक वाला। हाँ हाँ ये सुनील भाई ने बोल दिया तो बारीक वाला ही काटना पड़ेगा। भी रहे हमने ना पांडे तो कटिंग पानी आने लग जाता। टमाटर तो बहुत बड़े हैं वैसे, 2 दाने से हो जाएगा क्योंकि बहुत 2 इनफ है। इनफ है। चलिए उतनी ठंड नहीं हो रही है मगर हो ही रही है। हाँ, मगर हो ही रही है। छोटे करने पड़ेंगे पीस ना, मैं छोटे कर लेता हूँ इसको। भाई साहब अब जाके लग रही ठंड, क्योंकि नाक हो चुकी है बंद और आग बढ़िया से जल चुकी है भाई। तो सुनील जी पैन रखे इसमें खाने के लिए। हत्ता सही से रखना, ठीक है? पर रख दिए। हाँ ओके। ओके रिपोर्ट पैन भी आ चुका है अपना। कितना तगड़ा हो गया। मिर्ची गाइस जब तक ना अपना यहाँ पे इस साइड पे चिकन रेडी हो रहा है और यहाँ पे हम चावल चढ़ा देते हैं। चिकन भी हमारा बन के रेडी हो चुका है, बस थोड़ा सा फिर इसको पकने की देर है। हाँ तो ताकि चावल तो अपने बढ़िया देखो परफेक्ट वाले। कम कम रखना चावल, बस थोड़ा थोड़ा डालना है। क्यों? हाँ। चलो गाइस खाना बन चुका है अपना, कर लेते हैं खाना स्टार्ट। क्या मसाले भाई, बनाना मजा आया, बहुत बढ़िया। और ग्रेवी बढ़िया हो रही। गाड़ी गाड़ी मजा आ गया है सच में। वही करता है अपना
सो गाइस अभी ना खाना वगैरह भी खा लिया है। अभी हम पानी भरने के लिए गए और पानी भी हम ला गए हैं यहाँ पे। तो अभी टेंट के अंदर आ गए। आज ना मैं अपने साथ एयर वाली मेड ला रहा हूँ। तो अभी सोने की तैयारी चल रही है, ठीक है। तो सोते हैं। और भाई कैसा लगा आज हमारे साथ? तुम्हारे साथ बढ़िया ही लगता है यार। बढ़िया। तुम्हारे साथ बढ़िया ही लगता है। ठीक है। तो भाई भी घुस गया है स्लीपिंग बैग के अंदर और मैं भी। तो भाई का भी चैनल है, क्या है आपका चैनल? बोराड़ा कैंपर दोस्तों। हाँ, तो यहाँ भी विजिट करना। तो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भाई का लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो उनको, हाँ, तो उनको भी सब्सक्राइब करना। तो अभी सोते हैं भाई, इतनी ठंड हो रही है ना, हालत ख़राब है। तो सुबह मॉर्निंग में मिलते हैं और काफ़ी खूबसूरत से नज़ारे के साथ, ठीक है। चलो, गुड नाइट। गुड मॉर्निंग दोस्तों। और अभी सुबह हो चुकी है और इस तरफ से ना सनराइज भी हो गया काफ़ी प्यारा सा। और गुड मॉर्निंग है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप? तो मैं एक चीज़ बताऊं, रात को ना बिल्कुल भी ठंड नहीं थी ना, बिल्कुल। बस ये यहाँ पे बहुत अच्छा लगा और पूरी गर्म रहा। तो क्या करें फिर, अब चाय वगैरह बनाते हैं। चाय वगैरह तो इसमें आग जलाएंगे, फिर बॉनफायर जलाएं। बॉनफायर चलाते हैं, बढ़िया सा थोड़ी देर टूक सकते हैं। हाँ, और आपको दिखाते हैं यार चारों ओर का व्यू, ठीक है। निकल जाओ बाहर। अब निकलो गाइस। ये थी अपनी लोकेशन, इस तरह का अपना सेटअप था और इस तरफ से सनराइज हो रहा है। यहाँ पे ना पेड़ लग जा रहे हैं तो देख नहीं पा रहा। ये देखो कैसी नींद आई भाई रात को। बढ़िया नींद आई थी यार, मजा आया। ठंडा बिल्कुल नहीं लगा। हाँ, लोकेशन बढ़िया थी और ठंडा भी नहीं लगा। ये देखो भाई, ये है हिमालय। तो अभी हम जा रहे हैं लकड़ी लेने के लिए और यहाँ पे ठंड तो उतनी थी नहीं। तो आज हम 2 डेज कैंपिंग करने वाले हैं। अभी यहाँ से भी हम आगे को जाएंगे कैंपिंग करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ लकड़ियाँ मिल गई है हमें, इसको जलाएंगे हम। प्रॉपर धूप नहीं आई थी, मतलब टेंट की छत को। अभी नीचे हल्का हल्का है तो वो बनाएंगे। तो फिलहाल धूप का इंतजार है क्योंकि इस लोकेशन में ठंड लग रही है अभी। हाँ, तो धूप आ जाएगी तो फिर उसके बाद देखते हैं कोशिश करते हैं। चलो गाइस, अभी ब्रेकफास्ट की तैयारी करते हैं। गाइस सबने ना ब्रेड ऑमलेट रेडी है और चाय भी बन चुकी है। अब खाते हैं यार भाई। अभी चाय बढ़िया है। चलो गाइस, साइड में चल बाबा हो गया। ठीक है, चलो। अच्छा है, ठीक है, बढ़िया बन रहा। तो अभी ना हमने ब्रेकफास्ट कर लिया है। तो अभी यहाँ से हमने दूसरी डेस्टिनेशन पे आना है आगे को। तो अभी यहाँ पे ना पैकिंग वगैरह शुरू करते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत टाइम लगने वाला है पैकिंग होने में। तो गैस अभी हमने पैकिंग वगैरह कर ली है और जितना भी कूड़ा वगैरह था हमने नीट और क्लीन कर दिया, ठीक है। तो अभी हम यहाँ से दूसरी डेस्टिनेशन पे जाएंगे। तो ये वीडियो को यहाँ तक एंड करता है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। भाई का भी चैनल है बोराड़ा कैंपर, तो वहाँ भी विजिट करना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय बाय।